इस बार इतने अंडे दिए हमारे येलो लूटिनो बजीज में, देखेंगे और उसमें अंदर होंगे पता नहीं मुझे, मैं निकाला नहीं। इसमें कोई भी मुझे अभी रेड लाइन या नॉव्स नहीं दिख रहे हैं। देखता हूँ, मैं चेक करता रहता हूँ, अगर अनफर्टाइल होंगे तो इनको भी बेकार करना पड़ेगा। देखो ये पेड़ ही बहुत अच्छा अंडे देते हैं, बट ये ब्रीड नहीं कर पा रहे, फर्टिलिटी नहीं कर पा रहे, पता नहीं क्यों। तो अगली वीडियो में देखते हैं हम क्या होता है इसका प्रोसेस। उनको वापस डालने के बाद इस तरह एडजस्ट करके बैठ रहे हैं। देखेंगे अगर फर्टाइल हो गए तो अच्छी बात है, एक ही बारी में 10-10 अंडे दे रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। अगर दूसरे बच्चे से तो उनके नीचे रखेंगे तो भी बच्चे आ जाएंगे। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में गाइस, वीडियो को लाइक करना।